नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPL न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद वैस। तराई के जंगलों में इन दिनों हाथियों का आतंक बढ़ता ही जा रहा है। हाथी जंगलों से निकलकर आबादी वाले इलाकों में पहुंच रहे हैं, जिससे वो किसानों की फसलों को भारी नुकसान पहुंचाने के साथ साथ लोगों पर भी हमला बोल रहे हैं। इसी तरह का एक मामला बीती रात भी सामने आया है, जहाँ तराई पूर्वी वन प्रभाग के गौला रेंज में हाथियों के झुंड ने रात के समय हल्दूचौड़ क्षेत्र के ग्रामीण इलाकों में जमकर तांडव मचाया, जहाँ फसलों को नुकसान पहुँचाने के साथ साथ हाथियों ने आधा दर्जन लोगों के घरों की चारदीवारी और गेट को भी तोड़ डाला। वहीं हाथियों के आतंक से ग्रामीण इलाकों में लोगों में दहशत है। बताया जा रहा है कि जंगली हाथियों का झुंड बीती रात लगभग 10 बजे बबूर गुमटी गांव में घुस गया, जहां हाथियों के झुंड ने लगभग आधा दर्जन से अधिक घरों की दीवारें और गेट क्षतिग्रस्त कर दिए। मौके पर वन विभाग के कर्मचारियों को बुलाया गया, पर वो भी हाथियों को नहीं भगा सके। काफ़ी देर तक पटाखे फोड़ने के बावजूद हाथी नहीं भागे। हाथियों का झुंड खुद ही सुबह के समय हाईवे पार करके टांडा के जंगल को चला गया। ग्रामीणों ने वन विभाग से हाथियों से निजात दिलाने की मांग की है, साथ ही नुकसान की भरपाई की भी मांग की है। इस पर वन क्षेत्र अधिकारी चंदन सिंह अधिकारी ने बताया कि वन विभाग हाथियों को गांव की ओर जाने से रोकने के लिए आवश्यक कदम उठा रहा है। इसके लिए टीम का गठन किया जा रहा है, जो कि निरंतर हाथियों पर नज़र रख रही है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों को नुकसान हुआ है उनको मुआवजा देने की कार्रवाई की जाएगी।